नमस्ते दोस्तों, चलो मेरे साथ देखते हैं इस वीडियो में क्या खास है। देखने से पहले आप लोग मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं सुबह उठता हूँ गाइस, फिर निकल जाता हूँ चाय पीने के लिए। चाय पीने के आने के बाद से फिर खाना खाता हूँ। खाना खाने के बाद से गाइस मेरा पानी ख़त्म हो गया था। फिर गाइस नीचे पानी आता तो जाता हूँ उसको पानी लेने के लिए, जो कि आप लोग इस वीडियो में देख सकते हैं। फिर पानी ले आने के बाद से मैं अपने काम पे लग जाता हूँ, जो कि आप लोग देख सकते हैं। कुछ काम ऐसा हुआ है जो कि साइड का जो ऊपर का लगाता है फ्रेम, यही लगा है। फिर गाइस आज मैंने पद यात्रा जो निकला था अभी यहाँ से धूले से करीब 150 किलोमीटर दूर जा रहा है, जो कि नासिक जा रहा है। फिर गाइस काम खत्म करने के बाद से मैं निकल गया अनरस का जूस पीने, जो कि आप लोग इस वीडियो में देख सकते हैं। थैंक फॉर वॉचिंग, बाय।